मशीन चला रहे हैं, ये बहुत आवाज़ कर रही है। अभी जो आवाज़ कर रही है, ये आवाज़ की वजह क्या होती है, ये देखें, जब मशीनें चलती रहती है ना, सिलाई मशीन इस्तेमाल करने वालों के मशीनों में बड़े नुक्स होते हैं। जैसे ये कमेंट आया है, भाई मेरी सिलाई मशीन बहुत आवाज़ बहुत देती है, प्लीज़ इसका बता दें। मतलब मशीनों में आवाज़ें बहुत आती है। देखिए आवाज़ें जो आती है तो नुक्स जो होता है वो मैं आपको बताता हूँ कहाँ से होता है और कैसे हल करना है। देखिए अब जैसे ये मशीन चला रहे हैं, ये बहुत आवाज़ कर रही है। अभी जो आवाज़ कर रही है, ये आवाज़ की वजह क्या होती है, ये देखें, जब मशीनें चलती रहती है ना, तो देखें जब कोई भी चीज़ इस्तेमाल होती है, कोई भी मशीनरी हो वो इस्तेमाल होती है, उसके पुर्जे हो जाते हैं लूज। ये देख रहे हैं, ये पुर्जों में लूजिंग आ गई है। ये देखें आप, ये जब लूजिंग होगी, जब आप मशीन को चलाएंगे, लूजिंग की वजह से शटल जो है ये शटल भी हिलेगा, और इस शटल के हिलने की वजह से ये मशीन आपकी करेगी आवाज़। और इस आवाज़ के लिए ख़त्म करने के लिए आपने क्या करना है, ये यहाँ जो ये स्क्रू है, पेंच पाने की मदद से इस नट को पहले लूज कर देना है, लूज कर देना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे नट लगा हुआ है, ये नट की वजह से ये संतरी हो जाती है ढीली। ये देखना आप, संतरी ढीली हो गई है। इस संतरी को आपने करना है टाइट, ओवर टाइट नहीं करना वरना मशीन जाम हो जाएगी। ज़्यादा टाइट नहीं करना, इसको थोड़ा सा लूज करना है और इसको फिर यहाँ पे हल्का सा हाथ से टाइट किया। अब इसको पाने की मदद से हम फुल टाइट करेंगे और अब चेक करेंगे। अब ये चेक करने में मशीन बेहतरीन चल रही है। अब देखें, अब ये मशीन बिल्कुल बेआवाज़ हो गई। आवाज़ का जो मसला था वो हल हो चुका है और मशीन जो है बेआवाज़ हो चुकी है।